अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और उसके साथ वाले बेल आइकन पे भी आप क्लिक कर दीजिएगा ताकि आपको हमारी न्यू वीडियोस की अपडेट मिलती रहे। ओहो, कितनी गर्मी है, कितनी प्यास लग रही है, दिल चाहता है बार बार पानी पिएं। अगर हमें इतनी गर्मी लगती है तो सोचो जानवरों को भी गर्मी लगती होगी और प्यास भी लगती होगी। अम्मी इधर आए, अम्मी देखें यहाँ पे ये कबूतर मर गया है। बेटा तुम सही कह रही हो, ये परिंदा मर गया है। गर्मी की वजह से परिंदे मर रहे हैं। हमें चाहिए कि अपनी बालकनीज, छतों और गैलरीज पर एक बर्तन पानी का भर के रखें ताकि इन बेज़ुबान जानवर को पानी भी मिले और ये आपको दुआएं भी दें। उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपने घरों में इन परिंदों के लिए एक बर्तन पानी का भर के ज़रूर रखें।